press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. हाय व्यूअर्स, वेलकम बैक अगेन टू HVAC सिंप्लीफाइड द ऑनलाइन ट्रेनिंग चैनल पर आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। आज के हमारे इस वीडियो का टॉपिक है व्हाट इज CAV कांस्टेंट एयर वॉल्यूम HVAC सिस्टम। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे HVAC सिस्टम में कांस्टेंट एयर वॉल्यूम सिस्टम किसे कहा जाता है और इसके एग्जांपल्स। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कांस्टेंट एयर वॉल्यूम सिस्टम। Constant air volume is a type of HVAC heating, ventilation and air conditioning system। जी हाँ, constant air volume एक one of the HVAC system का type होता है। In a simple constant air volume system, the supply air flow rate is constant, but the supply air temperature is varied to meet the thermal load of the space। जी हाँ, constant air volume system में supply air flow rate जो होता है उसे constant speed पे डिजाइन किया जाता है और सिर्फ इसकी सप्लाई एयर टेम्परेचर्स को वेरी किया जाता है रूम की थर्मल लोड ऑफ द स्पेस को मेंटेन करने के लिए। मोस्ट कांस्टेंट एयर वॉल्यूम सिस्टम्स आर स्मॉल एंड सर्व ए सिंगल थर्मल जोन। जी हाँ, ज्यादातर कांस्टेंट एयर वॉल्यूम सिस्टम एक स्मॉल बिल्डिंग्स या स्मॉल सिस्टम के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। कांस्टेंट एयर वॉल्यूम एयर मूवमेंट। आइए सबसे पहले हम देखते हैं कांस्टेंट एयर वॉल्यूम का सिंपल एयर मूवमेंट किस प्रकार से होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक एग्जांपल जहाँ पर मैंने एक स्पेस ली हुई, यहाँ एक सप्लाई फैन है। सप्लाई फैन के थ्रू हम सप्लाई एयर सिस्टम में थ्रो करते हैं और वही सिस्टम से हम रिटर्न एयर के थ्रू यहाँ से रिटर्न एयर वापस सप्लाई फैन को ले जाया जाता है। नेक्स्ट, कांस्टेंट एयर वॉल्यूम एयर मूवमेंट प्लस वेंटिलेशन। जी हाँ, इसी कांस्टेंट एयर वॉल्यूम सिस्टम को हम यहाँ पर आउटडोर एयर वेंटिलेशन से, क्योंकि ASHRAE की रिक्वायरमेंट किसी भी ऑक्यूपाइड जोन के लिए वेंटिलेशन की होती है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर रिटर्न एयर प्लस आउटसाइड एयर मिक्स करके कांस्टेंट एयर फ्लो पर सप्लाई एयर फैन जो है सिस्टम में सप्लाई एयर स्पेस में प्रोवाइड करता है। इसके साथ साथ अब हमें देखना होता है कांस्टेंट एयर वॉल्यूम एयर मूवमेंट प्लस वेंटिलेशन प्लस हीटिंग एंड कूलिंग। जी हाँ, HVAC सिस्टम में जैसे कि हम सब जानते हैं हीटिंग एंड कूलिंग की आवश्यकता होती है, जिसे हम कूलिंग कॉइल और हीटिंग कॉइल के थ्रू स्पेस को हीट या कूल करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सेम सिस्टम में हम यहाँ पर अभी फैन कॉइल भी यहाँ पर हमने ऐड कर दी है और ये आउटसाइड एयर प्लस रिटर्न एयर जो है एक कांस्टेंट स्पीड पे हवा को सर्कुलेट करता है। नेक्स्ट, एयर मूवमेंट, वेंटिलेशन, हीटिंग एंड कूलिंग प्लस फिल्ट्रेशन। जी हाँ, किसी भी सिस्टम को साथ ही में फिल्टर्स की भी आवश्यकता होती है ताकि फिल्टर जो है हवा को क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सेम HVAC सिस्टम विद कांस्टेंट एयर वॉल्यूम, जो हवा यहाँ पर एक कांस्टेंट फ्लो में सर्कुलेट की जाती है इन पर्टिकुलर फैन को। इसे आप फैन कॉइल यूनिट या एयर हैंडलिंग यूनिट एक स्टैंडर्ड सिंपल एग्जांपल यहाँ मैंने लिया है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कंट्रोल स्पेस टेम्परेचर। जी हाँ, ऑन ऑफ कंट्रोल ऑफ कूलिंग एंड हीटिंग एंड फैन। जी हाँ, इसी सिस्टम को हम एक थर्मोस्टेट के थ्रू कंट्रोल करते हैं, जहां पर हम सेट पॉइंट मेजर करते हैं कूलिंग के लिए 74 डिग्री फ़ारेनहाइट और हीटिंग के लिए 72 डिग्री फ़ारेनहाइट, जो एक स्टैंडर्ड सेट पॉइंट ऑफ द स्पेस होता है। यहाँ पर इसे हम कॉइल को, कूलिंग कॉइल, हीटर और फैन को हम यहाँ पर थर्मोस्टेट के थ्रू कनेक्ट कर सकते हैं। कंट्रोल स्पेस टेम्परेचर, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी प्रकार से हम मल्टीपल जोन्स में थर्मोस्टेट के द्वारा यहाँ पर ये सप्लाई हो गया है और ये हमारा रिटर्न आउटसाइड एयर, ये टेम्परेचर सेंसर्स और इंडिविजुअल रूम्स थर्मोस्टेट। जी हाँ, इंडिविजुअल स्पेस रूम थर्मोस्टेट्स के द्वारा हम सिर्फ टेम्परेचर को मॉड्यूलेट करते हैं, ना कि एयर फ्लो ऑलवेज रिमेन्स कांस्टेंट। इस पर्टिकुलर सिस्टम में हवा की जो एयर फ्लो ब्लोअर से आती है, ब्लोअर की स्पीड और एयर फ्लो हमेशा कांस्टेंट स्पीड पे डिजाइन किया जाता है और कॉन्स्टेंटली एक ही स्पीड पर रन किया जाता है। इसीलिए इस पर्टिकुलर सिस्टम को कांस्टेंट एयर वॉल्यूम HVAC सिस्टम कहा जाता है। यहाँ पर थर्मोस्टेट के द्वारा हम सिर्फ स्पेस को कंट्रोल कर सकते हैं, स्पेस टेम्परेचर को, ना कि हवा की एयर फ्लो के द्वारा। कांस्टेंट एयर वॉल्यूम HVAC system requires high airflow rates and higher amount of energy for heating and cooling, thus increasing utility cost। जी हाँ,
Constant air volume units operates the fan and compressor at full load capacity until the temperature drops to a specified setting. Then the compressor turns off. The on-off cycle is not efficient to keep the space at a constant temperature. जी हाँ, constant air volume system में जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं high airflow rates and higher amount of energy for heating and cooling, thus increasing the utility cost. किसी भी constant air volume HVAC सिस्टम में स्पीड को कांस्टेंट रहने की वजह से हमारी एनर्जी कंजम्पशन काफी ज्यादा होती है और इसी प्रकार से यहाँ पर इसका जो प्रोसेस होता है, यूनिट ऑपरेट्स द फैन एंड कंप्रेसर एट फुल लोड कैपेसिटी। जी हाँ, कंप्रेसर हमेशा फुल लोड कैपेसिटी पर रन होता है और सिर्फ टेम्परेचर के ड्रॉप होने पर रूम में कंप्रेसर को ऑटोमेटिकली या थर्मोस्टेट से जो सिग्नल मिलता है टर्न ऑफ के लिए सिग्नल दिया जाता है, ना कि मॉड्यूलेटिंग के लिए। Constant air volume system also are becoming less common in new buildings. जी हाँ, किसी भी आज के नए सिस्टम्स में constant air volume system जो है ये आज less common होता जा रहा है. They are particularly common in simple system where fan coil units are supplied with a constant air of fresh air. जी हाँ, constant air volume जो है HVAC सिस्टम आज के एनर्जी रिक्वायरमेंट जहां पर हम एनर्जी को कंजर्व करना चाहते हैं, ज्यादा से ज्यादा एनर्जी पावर सेविंग हम करना चाहते हैं, तो इसीलिए किसी भी बड़े बिल्डिंग्स में कांस्टेंट एयर वॉल्यूम सिस्टम को कम अप्लाई किया जा रहा है। इसके लिए हमारा नेक्स्ट जो सिस्टम होता है जिसे हम VAV सिस्टम कहते हैं, जिसे वेरिएबल एयर वॉल्यूम सिस्टम और VFD एयर फ्लो भी से द्वारा कनेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा व्हाट इज VAV एंड इसके लिए देखते रहिए HVAC सिंप्लीफाइड। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू अगेन।